बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। आज हम मनाबिया किचन में आपके लिए जो रेसिपी लेकर आए हैं वो है स्ट्रॉबेरी शेक। आज हम आपको स्ट्रॉबेरी शेक बनाना सिखा रहे हैं। तो चलें आए व्यूअर्स, अपनी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। लीजिए व्यूअर्स, तो सबसे पहले आपने ऐसे करना है कि स्ट्रॉबेरी के पीछे ये जो ग्रीन कलर का आपको पार्ट नज़र आ रहा है, आपने इसको अलग कर लेना है। इस तरीके से काट के आपने तमाम स्ट्रॉबेरी जो है वो जूसर में मशीन में डाल देनी है। ये जो स्ट्रॉबेरी है मैंने हाफ़ के जी ली है। तो अब सबसे पहले ऐसे करेंगे, हम तमाम स्ट्रॉबेरी इसके छिलके उतार के इसको पहले जूसर जग में डाल देते हैं। हाफ़ के जी तमाम स्ट्रॉबेरीज़ का ग्रीन पार्ट हमने निकाल के अलग कर दिया है। अब हमने उनको इस तरीके से बना के जग में डाल दिया है। अब ये मेरे पास हाफ़ के जी मिल्क है, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। हाफ कप शुगर है, ये भी इसमें डाल दें। अब हम इसके ऊपर ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन को अच्छी तरह से बंद करने के बाद तो चले आए, अब हम इसको ग्राइंड करते हैं। जग को हमने मशीन के ऊपर लगा दिया है, तो चले आए अब हम इसको ग्राइंड करते हैं। लें जी, तो जूस जो है वो रेडी हो चुका है। हमने तकरीबन इसको 2 मिनट ग्राइंड किया है। तो चलें आए हैं, अब हम इनको सर्विंग गिलास में निकालते हैं। लें जी व्यूअर्स, तो अब हम इनको गिलास में डालते हैं। ये देखें, हमारा मज़ेदार स्ट्रॉबेरी शेक जो है तैयार हो चुका है। लें जी व्यूअर्स, तो हमारी आज की रेसिपी स्ट्रॉबेरी शेक रेडी हो चुकी है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो अपने फ्रेंड के साथ, रिलेटिव्स के साथ शेयर कर दें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि हमारी अपलोड होने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मज़ीद रेसिपीज़ के लिए आप हमें कमेंट्स भी कर सकते हैं। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।